और सेकंड रूट ये इस पॉइंट से निकल के इस पिलर के साथ इसमें ये फिल्टर्स आ जाते हैं, इसके राइट और लेफ्ट दो है वो आप देख सकते हैं। ये पाइप बहुत डेलीकेट होता है, इसको आपने बहुत ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसको हम आगे चल के यूज़ करेंगे। ये है वैक्यूम पंप, इसमें बेंडर डाला है, बेंडर डाल के अब हमने इसको बेंड करना स्टार्ट करना है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और इसके साथ यहाँ पर एक डिबरिंग टूल की मदद से इसके लिए ये 3 वायर्स हैं जो कि आउटडोर से इंडोर हमारी लिक्विड लाइन है। इसके ऊपर सेक्शन वाली साइड पर तो नहीं थी लीकेज मिली, बट यहाँ पर ये देखें ये बबल्स बन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीलॉग। और आज की वीडियो में मैं आपको 2 टन माइडिया इन्वर्टर फ्लोर स्टैंडिंग एसी की कंप्लीट इंस्टॉलेशन और इसके एक एक स्टेप को कवर करके दिखाऊंगा जो कि एक इंडस्ट्रियल ग्रेड के ऊपर ये इंस्टॉल होगा। और ये हमने एक ऑफिस में इंस्टॉल किया है। फ़िज़िकल जो माउंटिंग है इस एसी के आउटडोर यूनिट की और इनडोर वो हो चुकी है, आउटडोर की और इनडोर अभी हमने प्लेस करना है, बट अभी हम इसका राउट बना रहे हैं। तो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव इस सेंस में भी होगी कि जो स्टैंडर्ड 10 फीट की लेंथ आती है एसी के साथ वो नहीं है, तो हमें रूट बनाना पड़ रहा है। एक रूट मैंने आपको दिखाया है जहाँ से, और सेकंड रूट ये इस पॉइंट से निकल के इस पिलर के साथ हमारे पास एक ऑप्शन था जिसमें हम यहाँ तक आते और फिर यहाँ पे इस पॉइंट से हम इसको जंप करवाते, जो कि ऑलरेडी एक इंस्टॉल्ड एसी जो पीछे लगा हुआ है उसकी तरह यहाँ से आती। तो ये काफ़ी चैलेंजिंग था और मैं और मेरे साथ मेरे जो दोस्त थे हमने इसका काफ़ी देखकर अंदाज़ा लगाया और फिर अल्टीमेटली बेस्ट रूट निकाला। ये भी 2 टन का माइडिया का इन्वर्टर एसी है। ये बेसिकली इस एयर कंडीशनर का जो है ये 24,000 BTU है और 2 टन में फ्लोर स्टैंडिंग में आता है। ये कमर्शियल यूज़ के लिए ये वाला एसी इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अंदर बेसिकली जो इस एसी की जो ख़ास बात है वो ये है कि ये डुअल रोटेटरी पिस्टन के साथ आता है, यानी कि ये ज़्यादा क्वाइट होता है, वाइब्रेशन फ्री होता है एंड ओवरऑल इसका रिस्पांस अच्छा होता है, एनर्जी एफिशिएंट होता है ये वाला एसी आपका। एंड बाकी अभी हम आपको आगे चल के मैं इसके स्टेप्स दिखाता हूँ। यहाँ पर इसी हॉल में हमने एक और जगह पे 4 टन और 2 टन का कॉम्बिनेशन लगाया था, बट ये टावर वाला एसी हम यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे। इसमें अगर मैं आपको एसी के साइड से दिखाऊं तो ये वाला एसी, इसमें ये फ़िल्टर्स आ जाते हैं इसके राइट और लेफ़्ट दोनों साइड्स के ऊपर, जो कि आपको रूटीन में क्लीन करने पड़ते हैं एयर इनटेक के लिए। और बाकी इसके अलावा इस एसी के अंदर आपको नीचे वाली साइड पर भी एक फ़िल्टर मिल जाता है जो कि यूजुअली हमसे इग्नोर हो जाता है, बट ये वाला एसी भी इसकी क्लीनिंग में आपको करना पड़ता है। बाकी नीचे इसका ब्लोअर था और ये इसका एवेपोरेटर आ जाता है यहाँ पर, और इसके साथ ही यहाँ पर ये दोनों इसके पाइप्स आ जाते हैं और जिनके साथ हम अभी कंप्लीट इसको इंस्टॉल करेंगे। इस एसी का जो मॉडल है ये है MFPAS 24HRDN1। तो ये इस बॉक्स के अंदर आता है, इस बॉक्स के ऊपर ये वाला नाम भी मेंशन है इसका। तो साथ ही साथ मैं आपको दिखा देता हूँ, हमने ये एडिशनल पाइप्स यूज़ किए हैं इसको इंस्टॉल करने के लिए, जिसको आगे चल के मैं स्टेप बाय स्टेप आपको ओपन करके और इसको यूज़ करके दिखाऊंगा कि इनको आपने एडिशनल अगर आपको एक्स्ट्रा पाइप लगाने पड़ते हैं इसी की इंस्टॉलेशन में तो कैसे करना है। एक जो है वो 1/4 ऑफ द इंच साइज़ है जो कि पतले वाला पाइप इसमें यूज़ होता है, और जो दूसरा पाइप मोटे वाला इसमें यूज़ होता है ये 1/2 इंच साइज़ में है। और बाकी इसके ऊपर आपको साइज़ नज़र आ रहा है, 22 गेज है इसका और 50 फीट की ये दोनों कॉइल्स हैं और इनको हम अभी अनरोल करेंगे। बाकी साथ यहाँ पर हमारे पास ये कुछ केबल्स आ जाती हैं और ये केबल्स भी हमने नई डिप्लॉय करनी है। फिर साथ हमारे पास ये रबर पाइप्स हैं जो कि इन कॉपर पाइप्स को इंस्टॉल करने के बाद हम ऊपर से इंस्टॉल करेंगे। ये हमारे पास डक्ट्स आ जाती हैं, हम प्रॉपर डक्टिंग करके प्रोफेशनल काम करेंगे आज, जिसके लिए हमने सबसे पहले आउटडोर से इंडोर तक साइज़ ले लेना है। और मेजरिंग टेप से आप एक डक्ट इंस्टॉल करने से पहले आप कितनी डक्ट यूज़ होनी है उसका साइज़ निकाल लेंगे। यहाँ पर भी हमने निकाला है। यहाँ पर ये राउंड वाली जो जगह है ये काफ़ी चैलेंजिंग है, इसका मैं आपको आगे चल के बताऊँगा कि इसका हमने क्या सोल्यूशन किया था। और बाकी इसके अलावा डक्ट इंस्टॉल करने से पहले ये जो स्क्वाटिंग होती है इसके साथ हमने जगह बना ली है ताकि डक्ट इंस्टॉलेशन के दौरान प्रॉब्लम ना करे। फिर ये गुनिया इसको बोला जाता है या एंगल भी बोलते हैं, जिसकी हेल्प से आप प्रॉपर डक्ट को एंगल में कट करके ही इंस्टॉल करते हैं जिससे डक्ट खूबसूरत नज़र आती है। तो हमने मार्किंग कर ली डक्ट की इंस्टॉलेशन से पहले और उसके बाद इसके एंगल्स बना लिए। उसके बाद इसको दीवार पे रख के हमने मार्किंग की और ड्रिल होल कर लिए थ्रू आउट जिस रूट पे हमने ये डक्ट बिछानी थी। अगेन मैं मेंशन कर दूं कि हमने
जो दूसरा वाला रूट था वो चूज़ किया, बिकॉज़ अगर पीछे एसी जो लगा हुआ था वो चूँकि दूर था तो उसमें जंपर हो सकती थी कॉपर के पाइप्स, बट अगर इसमें हम करते तो सामने सीढ़ियाँ थी जिस वजह से रूट अच्छा नहीं था बन रहा। तो बहरहाल अब इस केस में हमने यहाँ पर इंस्टॉल कर लिए हैं अपने डक्ट जो है वो इंस्टॉल करना स्टार्ट कर दी है, और इसमें प्रॉपर स्क्रू करके रावल प्लग लगा के हमने इस डक्ट को लगाया है। और ये अगर आपको मैं दिखाऊं तो यहाँ तक अब हमारी डक्ट जो है वो साथ साथ इंस्टॉल हो रही है। मीनवाइल हमारी टीम जो बाकी थी उन्होंने वायर जो है वो मेजर करके बनाना शुरू कर दी, और साथ ही साथ हमने इसका जो जो कॉपर के पाइप्स हैं उनको भी इंस्टॉल करना था, तो उसकी भी मेजरमेंट्स ले ली, क्योंकि डक्ट इंस्टॉल होने के बाद आप हमेशा कॉपर पाइप्स जो कटिंग करनी है उसकी मेजरमेंट्स लें, बिकॉज़ उसमें साइज़ की वेरिएशन आ सकती है। तो अभी जो 50 फीट वाली हमारी हाफ इंच वाले कॉपर पाइप की जो थी 22 गेज में ये वाला पाइप आता है, इसकी हमने अनबॉक्सिंग कर ली है, और अब हम इसको अनरोल करेंगे। अनरोल करने का तरीका जो है वो आप देख सकते हैं। ये पाइप बहुत डेलीकेट होता है, इसको आपने बहुत एहतियात से हैंडल करना है। यहाँ पर हमारे पास स्पेस थी तो हमने इस तरीके से किया है, ओपन इसको फ्लैट, बट हमेशा जब भी आपने इसको यूज़ करना है जितनी भी सरफेस में, आपने इसको बिल्कुल फ्लैट इसी तरीके से स्ट्रेट करके अनरोल कर लेना है। और आपने अनरोल करते हुए एक चीज़ नोटिस की होगी कि जो जगह इसकी ओपन हो रही है सिर्फ उसी पाइप के पोर्शन को पकड़ के हमने अनरोल किया है, ताकि किसी भी किस्म का इसके ऊपर बैंड ना आए। ये बहुत डेलीकेट होता है। उसके बाद अनरोल करने के बाद हमने इसको मेजर कर लिया है कि कितनी लेंथ हमें रिक्वायर्ड है जो हमने की थी, और अब यहाँ से थोड़ी सी एक्स्ट्रा हम रख के इस जगह पे हम राउंड कटर की मदद से इसको कट कर लेंगे। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि ये पाइप जो हैं इनके दोनों साइड्स पे इस तरह की एंड कैप्स आती हैं, तो द मोमेंट आपने इसको काटा तो आप फ़ौरन एंड कैप लगाएं, और जो पीस बच गया है उसके ऊपर भी आप इंसुलेशन टेप से इसको कवर कर दें। ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसको हम आगे चल के यूज़ करेंगे। ये है वैक्यूम पंप, जो कि किसी भी एसी को इंस्टॉल करने से पहले आप लाजमी एसी को वैक्यूम करें पाइप्स को। और ये गेज हैं उसके पंप, अभी मैं आपको एंड पे चल के दिखाऊंगा। और ये गेज का पर्पस बेसिकली ये होता है कि दो तरह के पाइप्स हैं, आपने जब वैक्यूम करना हो तब भी यही गेज यूज़ होता है, और जब आपने लीकेज टेस्ट करनी हो तो तब भी आप यही गेज यूज़ करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इसका जो है वो वैक्यूम करने का तरीका दिखाऊंगा, और वो हम आगे चल के देखेंगे। इसके बाद हमने ये जो पाइप हमने कट किया था इसके ऊपर हमने इसमें बेंडर डाला है। बेंडर डाल के अब हमने इसको बेंड करना स्टार्ट करना है, बिकॉज़ जो हमारा रूट बना है उसमें काफ़ी सारे बेंड्स भी थे। तो बेंड डालने के बाद हमने फ़ौरन अगेन एंड कैप लगाई और उसको ऊपर से टेप कर दिया, ताकि किसी भी वजह से वो उतर ना जाए, क्योंकि जब बाद में आप गैस रिलीज़ करते हैं तो कोई भी डस्ट पार्टिकल, इवन हमने एयर भी इसमें से वैक्यूम करनी होती है, तो डस्ट पार्टिकल तो और ज़्यादा डेंजरस होता है। तो ये चीज़ें आपने ख़ास ख्याल रखना है। यूजुअली जो नॉन प्रोफेशनल्स आपके पास एसी इंस्टॉलर्स आते हैं वो इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखते। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आपको स्टेप बाय स्टेप इन डिटेल सारी चीज़ें पता हों, ताकि आप अपने घर में इतना एक्सपेंसिव इक्विपमेंट जब इंस्टॉल करवा रहे होते हैं तो आपको ये चीज़ें उस टाइम पर मालूम हों और आप इस स्टैंडर्ड के मुताबिक ही काम करवा सकें। तो एनी हाउ फ्रेंड्स, ये सारा हमने साथ साथ इसको इंस्टॉल करके बेंड क्रिएट करके ये लगा दिया है, और उसके बाद अब हमने इसके ऊपर रबर्स इंस्टॉल किए हैं। ये रबर्स आपने मेक श्योर करना होता है, या इसी इंस्टॉलर अगर कोई आए तो आपने उससे मेक श्योर करवाना होता है कि ये एक एक पाइप के ऊपर एंड तक सारी रबर्स लगाएं। रबर्स लगा के फिर आपने उसको टेपिंग कर देनी है, और उससे उसको जो जो जॉइंट्स थे उनको कवर कर लेना है। अब हमने ये छोटी वाली रिंग जो है उसको भी ओपन करके एज़ इट इज़ सेम प्रोसेस किया है, बट ये इतनी डेलीकेट नहीं होती, ये फ्लेक्सिबल होती है और ये मैनेज हो जाती है। तो इसके ऊपर भी हमने इसी तरह की रबर्स लगाकर तो इसको तैयार कर लिया है। अब हमने इसको भी पतली वाली जो कॉपर की है 1/4 ऑफ द इंच वाली, इसको भी इसमें लगा के पाइपिंग करके अब हमने इनको प्रॉपरली टिपिंग कर दिया यहाँ से, ताकि ये हमारे पास रेडी हो जाए। उसके बाद फिर हम इसको डक्ट के अंदर इंस्टॉल कर देंगे। तो ये शाम को हमने काम स्टार्ट किया था, और अभी हमारे पास एंड्स दोनों आ गए हैं। तो अभी यहाँ पर एक छोटी सी चैलेंज आ रहा था हमारे पास कि लूप ऊपर से बनाया जाए या नीचे से। तो ये जो एंगल्स आपको नज़र आ रहे हैं एसी के आउटडोर के, ये ऊपर से, बिकॉज तो हमने फिर दीवार के साथ से इसका डिसीजन किया कि लाकर इसको बनाया जाए, जो कि एंड में आगे चल के मैं आपको दिखाऊंगा। बड़ी खूबसूरत शेप बनी थी इसको लगाने की। तो इन छोटी छोटी चीज़ों का आप भी ख्याल रखा करें जब भी आप एसी इंस्टॉल कर रहे हों,
इन चीज़ों को आप ख्याल रखें जिसमें आपके एस्थेटिक्स भी ना ख़राब हों और आपका प्रैक्टिकली भी काम इफ़ेक्ट ना हो। तो यहाँ से भी हमने बेंडर की मदद से इसको प्रॉपर तरीके से बेंड कर लिया है और उसके बाद थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेस रख के पाइप को कट कर दिया, क्योंकि पाइप ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा था। अब ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसीलिए रखा और देखिए हमने फिर फ़ौरन से एंड गैप लगा दिया ताकि कोई डस्ट पार्टिकल ना जाए। तो अगेन हमने यहाँ पर इसको दोबारा कट किया ताकि पाइप छोटा बड़ा ना हो जाए, क्योंकि यहाँ पर ये बहुत क्रिटिकल होता है। खैर फ्रेंड्स, ये है फ्लेयरिंग टूल जिसकी मदद से हम फ्लेयर बनाते हैं और ये इस तरीके से कुछ दिखता है, डिफरेंट साइज़ में आता है हमारे पास। चूँकि ये 1/2 इंच का पाइप है तो हमने 1/2 इंच वाले इसके इसमें रखेंगे इसके जॉज़ में, और उसके बाद हम ये टूल लगा के इसके ऊपर इसका अभी फ्लेयर हम आपको बना कर दिखाएँगे। और इसकी अगर आप शेप देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि ये आपका फ्लेयर जितना एक्यूरेट प्रिसाइज बनेगा उतनी ही आपको लीकेज के चांसेस कम होंगे। तो अगर कोई इंस्टॉलर आपके घर पे आया है और वो जल्दी में कोई इधर से यहाँ इस पॉइंट पे कोई चीज़ स्किप कर देता है तो आपको लीकेज का सामना करना पड़ सकता है। हम इन दी एंड हम आपको लीकेज टेस्ट भी करके दिखाएंगे इस वीडियो में, तो आपने आखिर तक देखते रहना है इस वीडियो को। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में भी इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। तो ये खूबसूरत सा इसका एक फ्लेयर बन गया है और ये देखें हमने यहाँ पर रख कर इसको टाइट भी कर दिया है। तो ओवरऑल इसी तरीके से हमने फिर जो इसमें साथ बारीक वाला पाइप आता है छोटा, उसका भी हम इसी तरीके से बना लेंगे और वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और इसके साथ यहाँ पर एक डिबरिंग टूल की मदद से हमने इसका जो एजेस हैं उसको भी सॉफ्ट करना होता है ताकि किसी भी किस्म का कटिंग के जो एलिमेंट्स हैं वो यहाँ पर ना रहें। तो अब हमने यहाँ पर जो लिक्विड लाइन है इसका भी फ्लेयर बना लिया है और ये देखें ये बड़ा ही प्रिसाइज और बहुत ही फ़ाइन क्वालिटी के साथ बना है, और ताकि ये जब इसके प्लग के ऊपर बैठे तो ये प्रॉपर तरीके से इसको सील कर ले। ये जो लिक्विड लाइन होती है इसका बेसिकली पर्पज़ ये होता है कि यहाँ से ये जो है लिक्विड फॉर्म में आपके आउटडोर से इनडोर तक जो है वो गैस जाती है, और उसके बाद जो मोटे वाला पाइप है वो सक्शन लाइन होती है जो कि इनडोर से आउटडोर तक आपका गैस की फॉर्म में रेफ्रिजरेंट को वापस लाता है। आज फ्रेंड्स काफ़ी लेट हो गया था और आज हमने काम यहाँ पे स्टॉप किया है और अब नेक्स्ट डे आपको चल के बाकी का दिखाते हैं काम। जी तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट डे अब हमने इंडोर की इंस्टॉलेशन स्टार्ट की है। इंडोर को हमने माउंट कर लिया है और उसके बाद जो पाइप्स थे उनको हमने यहाँ से गुजार कर निकाल लिया है। आउटर फ्रेम ऑलरेडी हमने रिमूव किया हुआ था और ये एक और फ्रेम यहाँ से जिसमें फ़िल्टर्स हैं इसको भी हमने रिमूव कर लिया है ताकि कनेक्शन इसके ईज़िली इस्टेब्लिश किए जा सकें। एंड इसके बाद अब हम यहाँ पर जो हमारे अगेन सक्शन लाइन और जो लिक्विड लाइन है इनके कनेक्शंस बना लेंगे। इंडोर पे ये हमारे पास पाइप्स होते हैं, इनकी डस्ट कैप्स या एंड कैप्स हम उतार लेंगे, पहले रिमूव कर लेंगे। ये हमारे टूल्स हैं जिनकी हेल्प से हम यहाँ पर अभी दोबारा से वही कनेक्शन जो कि हमने आउटडोर के साथ किए थे वो करेंगे। यहाँ पे हमने इन दोनों पाइप्स को बेंड कर लिया है और बेंड करके अगेन यहाँ पर हम फ्लेट्स क्रिएट करेंगे उन्हीं टूल्स की मदद से, फ्लेयरिंग टूल की हेल्प से। और उसके बाद फिर हम इनको ज्वाइन करेंगे। ज्वाइन करके हमने इनको प्रॉपर तरीके से बिठाना है ताकि किसी भी किस्म की लीकेज के मसाइल ना रहें, क्योंकि इन एसीज़ में ये वाले मसले काफ़ी आते हैं। ये दोनों इनके बोल्ट्स हैं जो कि आपने फ्लेयर बनाने से पहले इसमें इंसर्ट कर लेने हैं। अगेन एक 1/2 इंच का है, एक 1/4 इंच का है। ये आपने पहले से सेपरेटली ख़रीदने हैं और फिर आपने इस तरीके से अगेन इन साइड पर भी फ्लेयर्स बना लेने हैं। और यहाँ पर अगर आपके पास डिबरिंग टूल है तो उसकी हेल्प से आप इसको मज़ीद फाइन कर सकते हैं करके, और यहाँ पर आप इसको टाइट कर लें। टाइट करने के बाद आपने इसको हैंड टाइट से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख के करना है, और फिर जब हम इसका लीकेज टेस्ट करेंगे तो रिमेनिंग अगर कुछ आपको फ़ील होता है कि यहाँ पर हमें करने की ज़रूरत है तो वो हम यहाँ पे मज़ीद करेंगे। इसी तरीके से हम लिक्विड लाइन वाला जो पतले वाला पाइप है इसका भी फ्लेयर बना लेंगे। इनका जो गेज है दिस इज़ 0.6 mm और ये अराउंड 400 to 500 PSI प्रेशर तक बेयर करते हैं ये दोनों। स्पेशली आउटर इनर जो है वहाँ उस पर भी होता है प्रेशर, बट
जो गैसोलीन फार्म में आपके पास होती है जो सक्शन लाइन में, तो उसके लिए भी ये बेयर करना ज़रूरी होता है। तो इनको अगेन हम कनेक्ट कर देंगे एसी के टर्मिनल्स के साथ, और यहाँ पर हम इसको प्रॉपर तरीके से टाइट कर लेंगे ताकि किसी भी किस्म का अगर कोई इसमें प्ले है तो वो ख़त्म हो जाए। और टाइट करने के बाद फिर यहाँ पर हमने इसको अगेन इंसुलेट लाजमी करना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप होता है किसी भी जगह से किसी भी पॉइंट पे। समटाइम आपने देखा होगा कि थोड़ी सी लापरवाही आपका जो है वो रेफ्रिजरेट या एसी का जो है वो काम ख़राब कर देती है, इसमें आइस या बर्फ़ जमना स्टार्ट हो जाती है फिर इन जगहों पे, तो आपने इसको सील रखना है। ये इसका इलेक्ट्रिकल बॉक्स है इनडोर का, जिसमें अभी मैं आपको वायरिंग करके दिखाऊंगा। और इसके लिए ये 3 वायर्स हैं जो कि आउटडोर से इनडोर तक हमने डाल ली थी। और इसमें से एक लाइन की फेज़ होता है, एक न्यूट्रल होता है। फेज़ वाले को एल के साथ रिप्रेजेंट किया जाता है, न्यूट्रल एन के साथ ब्लैक वाली, और एक एस के साथ है जो कि सेफ्टी लाइन इसमें बोलते हैं, बट ये ग्राउंड भी कहीं पर बोला जाता है एंड अर्थ भी बोला जाता है, तो यहाँ पर इसको सेफ्टी से प्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पर ये 3 वायर्स हैं, इसके अलावा आपने किसी भी चीज़ को नहीं छेड़ना, बहुत ही सिंपल इसके कनेक्शंस हैं। और बाकी इसका जो प्लग है वो एसी का इनडोर के साथ है, तो वो आपने उसके साथ कनेक्ट कर देना है। तो इस तरीके से कुछ मेजर करके बड़ा ही नीट तरीके से हमने इसकी जो है वो कनेक्शंस बना लिए हैं। काफ़ी प्रोफेशनल टीम थी हमारी जिन्होंने ये इंस्टॉलेशन की है। और ये तीनों वायर्स कनेक्ट कर लिए हैं। और इसी तरीके से जो आउटडोर है हमारा, उसमें भी इसी तरीके से मेंशन है, वहाँ पर हमने इसको उधर भी वायर्स कनेक्ट कर ली हैं। उसके बाद ये इसका ड्रेन का पाइप है, इसको प्रॉपर टेपिंग करके आपने करना है, किसी भी किस्म की लीकेज अंदर ना रह जाए। अब हमारा ये लूप कंप्लीट हो गया है, तो अब हमारा स्टेप आता है जी यहाँ पर वैक्यूम करने का। वैक्यूम का रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। इस एसी के अंदर जो ये 2 टन का एसी है, इसमें R401 गैस आती है। तो बेसिकली होता यह है कि इन पाइप्स के अंदर एयर के मॉलिक्यूल्स रह जाते हैं। वैसे मैंने वैक्यूम के ऊपर कंप्लीट वीडियो बनाई है, अगर आपने नहीं देखी तो आप ये आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। ये वैक्यूम पंप है और एक एक स्टेप को मैंने उसमें एक्सप्लेन किया है, जिसमें एक टर्मिनल हम कनेक्ट कर देते हैं वैक्यूम पंप के साथ और एक को कनेक्ट कर देते हैं सक्शन लाइन के साथ। और जो हमारी लिक्विड लाइन है उधर से हम रेफ्रिजरेंट को रिलीज़ करते हैं, जिसमें होता यह है कि सक्शन लाइन से फिर हम कंप्रेसर से ऑफ़ ही रहने देते हैं। तो इस पॉइंट से गुज़र कर ये जो हमारा रेफ्रिजरेंट है, ये जब हम रिलीज़ करेंगे, अभी आपको मैं आगे चल के दिखाऊंगा, तो वो पूरे लूप में से होकर वापस आ जाएगा। और यहाँ पर ये जो राइट साइड है, ये बेसिकली जब आप नाइट्रोजन सिलेंडर के साथ जब पाइप्स की लीकेज को टेस्ट करना चाहते हैं, तो फिर ये राइट साइड वाला साइड आप यूज़ करते हैं। तो अभी ये देखें, यहाँ पर हमारा लूप अंदर से बन चुका है, अंदर वाली साइड से जो हमने कनेक्शंस कर दिए थे इसके लिक्विड एंड सक्शन लाइंस दोनों के। तो अभी ये जो बारीक वाली कॉपर टर्मिनल है, यहाँ से एलन की मदद से, बाहर से ये नट्स खोलने के बाद एलन की मदद से हम इसको रिलीज़ करेंगे। और जिससे होगा ये कि अंदर से पूरे लूप से गैस घूमकर और वो वापस आउटडोर में नहीं जाएगी, आउटडोर के अंदर नहीं जाएगी, बल्कि जो हमने कंप्रेसर या ये जो वैक्यूम पंप का ये लगाया हुआ है गेज, इसके टर्मिनल के थ्रू होकर ये यहाँ पर आ जाएगी। और ये देखें, जब हमने इसको वेल्व को रिलीज़ किया है तो यहाँ पर प्रेशर देखें, प्रेशर बढ़ता जा रहा है। अभी हमने वैक्यूम पंप को ऑफ़ कर दिया है क्योंकि हमने सारा 30-35 मिनट का प्रोसीजर कर लिया था। उसके ऊपर मेरी इंडिपेंडेंट वीडियो वो आप देखिएगा जाके। तो ये देखें, अभी 200 PSI तक जब आएगा तो हम फिर वहाँ से एलन की को अगेन टाइट कर देंगे, ताकि इन पाइप्स के अंदर 200 PSI का रेफ्रिजरेंट का जो प्रेशर है वो मेंटेन हो जाए। अब हम इसी की मदद से यहाँ पर लीकेज टेस्ट भी कर लेंगे। जो पुराने एसीज़ होते हैं उनके अंदर लीकेज टेस्ट करने के लिए कंप्लीट एक मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, जिसको इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द लेकर आऊँगा। बट अभी के लिए ये ब्रांड न्यू एसी जब आप इंस्टॉल करें तो उस केस में आप लाजमी वैक्यूम करें। ये स्टेप जब आप स्किप करते हैं तो आपके एसीज़ ब्लास्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं, कंप्लेंट्स आती हैं, क्योंकि R32 is more friendly, environment friendly than 401, but that is more dangerous than 401 as well। यानी कि 401 में अगर आप किसी वजह से इस स्टेप को नहीं भी कर पाते तो शायद वो इतना ना इम्पैक्ट डाले, बट अगर R32 गैस है तो आप फिर लाजमी वैक्यूम करें। तो अब ये देखें, यहाँ पर हमने ये इसको लगा कर अगेन 200 PSI का कंप्लीट प्रेशर कॉन्टीन्यूस दिया हुआ है। और
इधर से हमने वाल्व दोनों ऑफ़ किए हुए हैं और हमारे पास इन पाइप्स के अंदर इस टाइम 200 psi का प्रेशर मेंटेन्ड है। नॉर्मल रनिंग कंडीशन में 250 psi तक इसका प्रेशर जाता है, जो कि मैं अभी आपको आगे चल के दिखाता भी हूँ, उसका डेमो भी। और अदर देन दैट आपका जो ये वाला एसी है ये 250 psi तक ही रहता है, और अभी 200 पे हम इसको जब कम्प्लीटली टेस्ट कर लेंगे तो टोटल प्रेशर फ्रेंड्स 250 तक है, और रनिंग में 120 psi तक ये आ जाता है जब ये रनिंग कंडीशन में होता है। तो अभी हम ओवरऑल इसको रिलीज़ करके भी चेक करेंगे। तो इस पम्प के साथ हमने इसको डिसंगेज कर देना है जब हमारा ये काम हो जाता है, और उसके बाद अभी हमने यहाँ से इसका लीकेज टेस्ट करना है, जिसके लिए हम एक ग्लास में सोप या लिक्विड वैक्स का फोम बना के इसको लगाएंगे इसके तमाम जॉइंट्स के ऊपर। और ये स्टेप भी आपने लाजमी करना है, और इसमें किसी भी किस्म की नेग्लिजेंस नहीं करनी। इस एसी के अंदर 1.5 kg से 2.5 kg के दरमियान आपकी गैस आती है। 2 टन का ये इन्वर्टर एसी है। इट इज़ हाईली एफिशिएंट। आपको मैं आगे चल के इसकी दिखाता हूँ पावर कंजम्पशन भी। और ये हमने प्रॉपर लगा के आउटडोर में किसी भी किस्म की हमें कोई लीकेज नहीं थी मिली, और इनडोर पे भी मैं आपको दिखाता हूँ। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इनडोर में हमें लीकेज मिल गई थी, जिसको फिर हमने रेक्टिफाई भी किया। तो यहाँ पर हमारे पास हमने सारा इसको थॉरोली जो है वो चेक कर लिया था, और इसमें हमारे पास ये बिल्कुल ठीक चला है। तो एनी हाउ फ्रेंड्स, अभी हम आपको आगे अंदर चल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर जब ये सोप लगाया है तो ये देखें यहाँ पर बबल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं। जो हमारी लिक्विड लाइन है इसके ऊपर सेक्शन वाली साइड पर तो नहीं थी लीकेज मिली, बट यहाँ पर ये देखें ये बबल्स बन रहे हैं, और अभी आप देखिएगा यहाँ पर। एंड अच्छा हुआ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि अगर ऐसा प्रॉब्लम आ जाए तो उसको कैसे रेक्टिफाई करना है। तो इन दिस केस वी जस्ट हैव टाइटन द बोथ बोल्ट्स अ लिटिल बिट, थोड़ा थोड़ा करके। एक दफ़ा हमने किया, एकदम से आपने बिल्कुल नहीं मरोड़ देना इसको, अदरवाइज़ ये ना हो कि ये कॉपर का पाइप टूट जाए और आपकी तमाम गैस जो है वो इसमें से वेस्ट हो जाए। तो अभी हमने हल्का सा किया है इसको, तो मज़ीद यहाँ पर लीकेज थी, बल्कि थोड़ी बहुत शायद बड़ी हुई भी नज़र आ रही है। तो अगेन इसको क्लीन करके हम थोड़ा सा मज़ीद इसको टाइट करेंगे। तो इसीलिए कहते हैं कि एक्सपर्टीज़ बहुत ज़रूरी है। ऐसा काम अगर आप करवा रहे हैं तो किसी एक्सपर्ट बंदे से करवाएं, ताकि उनको पता हो कि किस हद तक प्रेशर अप्लाई करना है। या अगर पाइप की कंडीशन को देखते हुए भी देखें, यहाँ पर इन्होंने पहले टाइट किया तो लीकेज बढ़ गई थी, बट अभी इनको अंदाज़ा था कि मैं इस एंगल पे रख के इतना टाइट करूँगा तो ये लीकेज कंट्रोल हो जाएगी। एंड हेयर यू कैन सी लीकेज हमारी जो है वो रुक गई है यहाँ पे। अदरवाइज़ आप ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपको नहीं आइडिया, आप प्रोफेशनल नहीं हैं इस काम में, तो आप पाइप बेंड करके तोड़ भी सकते हैं। तो फिर आपके लिए एडिशनल नुकसान है कि आपको गैस भी तमाम भरवानी पड़ेगी, और वो अगेन आपके लिए 8 से 10 हज़ार रुपये या शायद इससे भी ज़्यादा आपके एक्सपेंस ऐड हो सकता है। तो हमारी लीकेज टेस्ट कंप्लीट होने के बाद हमने इसको आइसोलेट कर दिया है, इंसुलेट कर दिया है, और ये देखें बिल्कुल इसको हमने क्लीन कर दिया है। अब ये देखें ये लूप में जितनी भी गैस थी, अब हमने इसका सक्शन लाइन से भी जो एलन की है उसको ओपन किया है, जिससे हुआ ये है कि तमाम गैस अब जो है वो हमने 100% ऊपर से रिलीज़ कर दी है, और नीचे इसको यहाँ से ओपन कर दिया है। और अभी अगर मैं आपको दिखाऊँ 100% गैस ओपन करने के बाद वो 250 तक PSI तक प्रेशर चला गया था। तो अभी इसका फ्रंट जो है ये इसको इंस्टॉल कर लेंगे। AC का जो पैनल है, और ये इसमें इसके डिस्प्ले का वायर्स का कनेक्टर है जिसको भी मैंने लगाया है, और आपने सिंपल इसको रख के हल्का सा पुश कर देना है, और ये यहाँ पे इसके साथ इंटैक्ट हो जाएगा। और उतारने के लिए भी ऐसा ही है, आपने हल्का सा इसको ऊपर से और नीचे से करके पुल करना है तो ये निकल आएगा। फिर बाकी ये सारा इसका है। और इसके अलावा ये राइट साइड और लेफ़्ट साइड पे जो इसके एयर फिल्टर्स बने हुए हैं, यहाँ से हमने हल्का सा पुल करना है। इन एयर फिल्टर्स के साथ ये स्क्रूज़ हैं, ये स्क्रू खोलेंगे और हल्का सा पुल करेंगे तो ये खुल जाएगा। बट अभी जो कि हम बंद कर रहे हैं, दोनों तरफ से हमने स्क्रू लगा के इसको प्रॉपरली बंद कर दिया है। तो अभी अगर आप देखें तो सारी गैस खुली हुई है और प्रेशर इस टाइम 250 PSI पे है। अभी ये रनिंग कंडीशन में नहीं है, इसी यानी कि ऑन नहीं है। जब ऑन करेंगे तो ये प्रेशर डिक्रीज़ होकर 120 PSI तक आ जाएगा, जब ये पूरे लूप में कंप्रेसर्स ऑन होकर चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी हम इसको ऑन करेंगे, और
इसमें फ्रेंड्स मैंने शुरू में एक चीज़ आपको बताई थी, ये डुअल रोटेटरी इसका कंप्रेसर है, जिसका बेनिफिट ये होता है कि ये हाईली एफिशिएंट होता है। 180 डिग्री के ऊपर दोनों पिस्टन इसके चल रहे होते हैं और ये एनर्जी एफिशिएंट भी होता है। ये T3 से थोड़ा सा डिफरेंट चीज़ है। एयर प्रेशर, एयर फ्लो भी इसका काफ़ी हद तक अच्छा है और ये इस टाइम रनिंग कंडीशन में है, फुल कूलिंग मोड में लगाया हुआ है हमने, और 10.3 एम्पेयर्स की करंट इस टाइम पे ले रहा है, यानी कि 2200 वाट के करीब ये कंज्यूम कर रहा है। एंड इट इज़ 2 टन फ्लोर स्टैंडिंग एयर कंडीशन। तो मेरे पास जो माइडिया का घर पे इंस्टॉल हुआ हुआ है वो 1 टन का है और वो 1100 तक वो जाता है अपनी पीक पे, और ये 2 टन है, तो ये देखें ऑलमोस्ट उसके डबल ये ले रहा है। तो बेसिक फंक्शंस इसके जो हैं वो मोड्स बिल्कुल सेम माइडिया जो ऑफ़र कर रहा है ये वही आ जाते हैं इसके अंदर, और वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो बहरहाल जब ये जैसे ये रूम को कूल कर देता है एरिया को, तो फिर ये अगेन जो कि ये इन्वर्टर है तो ये स्लो डाउन होके अपनी पावर नीचे ले आता है और ये 500 वाट तक भी आ जाता है जब ये अपनी एफिशिएंसी देने लग जाए। तो यहाँ पर इसके ऊपर ये 6 बटन बने हुए हैं। ये मोड बटन से आप इसके डिफरेंट मोड्स में एंटर हो सकते हैं, जिसमें ड्राई मोड आ जाता है, हीट मोड आ जाता है, कूल मोड आ जाता है, और ये तमाम के तमाम मोड्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। और हीट एंड कूल दोनों इसके अंदर ऑप्शंस हैं, और यहाँ पर आपके लिए ये एक बेनिफिट ही है, क्योंकि इन्वर्टर एसी में सबसे बड़ा बेनिफिट एक यही होता है कि आपको तमाम मोड्स जो हैं वो सिंगल पे मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर अप एंड डाउन टेम्परेचर अगर आपने करना हो तो उसके 2 एरोज़ मिल जाते हैं पावर बटन के साथ। एंड इसके अलावा आपका यहाँ से जो फ़ैन की स्पीड है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, ऑटो भी कर सकते हैं और डिफरेंट पोजीशंस पर भी सेट कर सकते हैं। और चाइल्ड लॉक भी इसका इजी है। ये यहाँ पे ये देखें इसके जो पोजीशन है विंग स्विंग की वो इसमें से चेंज होती है। प्रेस करके रखेंगे तो ये ऊपर ये मार्किंग भी आ रही है कि आउटडोर वाली इसकी हॉरिजेंटल या वर्टिकल कौन सी ग्रिल को आपने मूव करना है। तो यहाँ से इसके फ़ैन की स्पीड जो है वो ऑटोमेटिकली भी आप चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, और इंस्टॉलेशन कंप्लीट आपने देखी है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने उन दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा जो कि नॉन प्रोफेशनल काम आपको लगता है कि वो करवा सकते हैं, बिकॉज दे आर नॉट टेक्निकल। उनको इस वीडियो को देखने के बाद कंप्लीट आइडिया हो जाएगा कि अगर उन्होंने अपने घर में एसी इंस्टॉल करना है तो क्या स्टेप्स उन्होंने फॉलो करने हैं या इंस्टॉलर से करवाने हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं इंशाल्लाह ऐसी ही किसी और नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।